इस समाचार में आप देख सकते हैं कि सरकार बोल रही है और सरकार का स्वास्थ्य विभाग बोल रहा है 15 जून से 15 जुलाई तक यह कोरोना अपना रूप पसारेगा, पैर पसारेगा। तो स्वाभाविक सी बात है, हर साल हर बरसात में सहस्त्रों वर्षों से जो 15 जून से 15 जुलाई तक की जो पहली बरसात होती है, उसमें एक आमजन को सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार होना बहुत स्वाभाविक सी बात है। ये कोई पहली बात तो हो नहीं रही। जो उसको सरकार बार-बार उछाल-उछाल कर जनता को भयभीत कर रही है और उसको भयभीत करने के साथ-साथ उसको बंद करने का जो देशबंदी का जो पाखंड है, उसको फैलाकर वो केवल शॉपिंग मॉल वालों, ऑनलाइन बिज़नेस करने वालों को का पेट भरने की तैयारी कर रही है। हर साल 15 जून से 15 जुलाई तक सहस्त्रों वर्षों से जो बरसात होती है, उस बरसात में लोगों को सर्दी, जुकाम, खांसी होना, भीग जाने के कारण बहुत स्वाभाविक सी बात होती है और उसके इलाज भी होते हैं। आम जनता चाहे तो इससे बचने के लिए अदरक, काली मिर्ची, तुलसी आदि का काढ़ा बना के पीती रहे, या आरोग्य का जो काढ़ा सरकार बाँट रही है, उस काढ़े को पीकर भी उससे स्वस्थ रहा जा सकता है। तो ये जो पाखंड है कि बरसात के शुरुआत में ज़्यादा कोरोना फैलेगा, यथार्थ में कोरोना कोई बीमारी नहीं, ये सरकार का पाखंड बहुराष्ट्रीय कंपनियों और पूंजीपतियों को पूरा देश सौंपने का और देश को पूरा गुलाम बनाने का षड्यंत्र है। इसको जनता समझे। धन्यवाद।